हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग एंड वेलकम बैक टू माय न्यू ब्लॉग। तो आज ना गोटे को उठी पड़ी गोटे को उठिली आउ थे मत निद आसलानी आते समय पर आउ थे शुई पड़ी आउ थे 5टा को उठिली आउ थे शुइली आउ थे उठिली टाइम 7:04 आउ मत ठंडा हो जाए काली वर्षा तींती गले काली गाधिया जाइली ना गाधिया गला वर्षा है तो धाई मु सांग मान सारे गाधिया जाइली वर्षा तींती गला वर्षा ठंडा है मत बहुत ठंडा है मत टोटाल निद आसलानी से सो ये मो जेजेमा रांधुंट मांडिया जाऊ एड़ा शागोड़ा एड़ा हम करी आड़ सब मांडिया जाऊ होची कल जो आम बाड़ी नु बाड़े से चुना हुए तापर से किन कराई जाऊ रंधा है कहुई मांडिया जाऊ एडी जेजेमा मांडिया जाऊड़ा माने मांडिया चुनाड़ा पकईदे एवं देखो कि मांडिया जाऊड़ा ये मांडिया जाऊड़ा तो होगानी मुझे बस बस कि मत ठंडा तो होती गरम गरम निआ पाखे बस बस सो मुझे ब्रश करके पलै आसली सो मत ये अमृतांजन लगे कहते मुझे राति टोटाली शोई पार्नि ठंडापाई तो एबे मु लगेदेवी मोर ए ना फर्स्ट क्लासटा ना मो फर्स्ट क्लासटा एबे कैंसल है फर्स्ट ऑनलाइन क्लासटा सेकेंड पीरियड रही आम स्टार्ट हम आम ऑनलाइन क्लास सो ये मु ब्लांकेटा घोड़े रही मत ठंडा हो शीत भी तो अच्छी तो ये अमृतांजन लगेबी सो एबे मु मोर ये लगेदेली बहुत ही जलुची अमृतांजन लगे तो निश्चय जल ही सो ये गरमा गरम मैगी खाइबी पूरा गरम गरम सब मत आर सब ये तार झुल भी पीदेवी आमती ठंडा भी कमिज सो ए ब्रेकफास्ट सरला आउ 5 मिनट पर मोर ऑनलाइन क्लास स्टार्ट हम माने फर्स्ट पीरियड ही नाला से सेकेंड पीरियड स्टार्ट हम सो ये खाऊँ मैगी सी तो खाई तार ऑनलाइन क्लास ब्रेक होटे स्टार्ट हम सो फ्रेंड्स एबे ना मोर सब ऑनलाइन क्लास सरला मुझे आसी वीडियो अपलोडिंग करछि से गाड़ीटारे जोड़ी मु आस थाए केबे केबे न तो केबे केबे से पड़े जोड़ी पाळ थाए सेडी जाई मु वीडियो अपलोड करथाए बट आज एडू आछि टिके हालिया लाउछि ठंडा ठंडा तो लाउछि देह भल नै मोर एते टे सीट रे बसी अपलोड करछि वीडियोटा अपलोड सरला परे मु घर जाई खाइबे सो वीडियो अपलोडिंग टा सरला एबे मु जाउछि घर को सो फ्रेंड्स एडी मु करछि एबे माने मुझे खाऊँ ये अच्छी मोर साग जोड़े मो जेजेमा सकाल रांधे भात डाली सागर सो एबे मु खाई सारी मो देह तो भल ना से घरे एबे शोई शोई टीवी देखी देखी रही शोई पड़ी कौन करी काली पर ये वर्षा है कौन करिया सब डेली वर्षा हो डेली करेन्ट रोनी बट एबे जाए करेन्ट अच्छी जाए मु 2 आवर्स खाली टीवी देखी रही थी एबे उठिली वर्षार साउंड बहुत आसुला बट एबे ना वर्षा टे कमिला ये वर्षा एबे पड़नी वर्षा जो पड़ूला बट एबे कमिगला वर्षा पक्की आ वर्षा हेनी से वर्षा जो तो मो देह भल ना मत ठंडा होती सो मुझे आपण मानू आमर कुकुड़ा सब देखे आमर कुकुड़ा केतटा अच्छी मु जानी बट ये गोटे अच्छी एड़ा गोटे कुकुड़ा अधा जन रुहति जो छोट छोट सब पिला माने ए भीतर रुहति सब कुकुड़ा जाऊ आईडी गोटे अच्छी भीतर गोटे अच्छी सो ये कुकुड़ा मैंने ठुंकी पारत से सावधान रहा पड़ो छोट छोट चाउल सब खाऊँ मैंने छोट छोट पिला सो मुझे आम छात उपर आसी एड़ा आम छात ये सब आमर छात सो फ्रेंड्स एबे मु तलू पळा आसली आउे मुझे बसी देखुची क्रिकेट लाइव इंडिया वर्सेस साउथ अफ्रीका टेस्ट मैच सो फ्रेंड्स एबे जाए मु क्रिकेट देखते ही रोची एड़ा खाई खाई मु क्रिकेट देखते ही रही से तलू सो फ्रेंड्स एबे टाइम है 6:18 होइची एबे मो पढ़िया टाइम एडी मु भी पढ़ुची मोर सब लेखार अच्छी मो भौणी भी सीढ़ी तार सब लेखा लेखी करची सो फ्रेंड्स ये बहुत ही वर्षा है ये देख पार्टी वर्षा बहुत ही पड़लानी अंधार करेन्ट ना तो से भी दुखुनी मुझे फ्लाश लगे सो फ्रेंड्स एबे लेखा लेखी सब सरला एबे तो करेन्ट ना ये फ्लाश लगे सो ये मो डिनर अच्छी आज चिकेन बढ़िया अच्छी आज चिकेन खाई सो फ्रेंड्स एबे डिनर सरला परे फाइनली पळे आसला करेन्ट वर्षा भी टिके कमिला जा हो सो ये आउ थे वर्षा हवा स्टार्ट है आज दिन जा तो पूरा मेघ मेघ रही है आउ थे वर्षा हो
एबे ना डिनर सरला परे आउ थरे वर्षा हवा स्टार्ट हेला बट भल कथा है कि करेंट एबे जाए जाइनी करेंट अच्छी एबे जाए आउ तो आज वीडियो किछि नाइ आज वीडियो ही जदि वीडियो पसंद आसी तो वीडियो को लाइक करंतु और जदि चैनल रे नुआ तो चैनल को प्लीज सब्सक्राइब करी बेल नोटिफिकेशन को ऑल रे सेट करंतु आपण मन संग मान को किबा रिलेटिव्स मानु मो चैनल बिषय कोंतु किबा शेयर करंतु आ मिसी हमर नेक्स्ट नुआ ब्लॉग वीडियो रे सेतले जाय भले रहंतु खुशी रहंतु आउ मु जेमती थंडा कास जरा रे अछि आपण माने सेमती रहंतुनी भले रहंतु सो बाय फ्रेंड्स।